अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार रस मलाई। लेट्स स्टार्ट। इसके लिए हमें चाहिए मैदा 1 टेबलस्पून, ड्राई मिल्क 1 कप, अंडा 1 अदद, बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून, ऑयल 1 टीस्पून, इलायची 5 से 6 अदद, चीनी 4 से 5 टेबलस्पून, बादाम हस्बे ज़रूरत, पिस्ता हस्बे ज़रूरत। दूध 1 लीटर। 1 लीटर दूध को बॉईल होने के लिए रख देंगे और इसमें इलायची और चीनी ऐड करेंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जब ये बॉईल होने लग जाएगा तो इसमें पिस्ते और बादाम भी ऐड करके अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। फिर इसे लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। फिर एक बोल में ड्राई मिल्क लेंगे, इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे, मैदा ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें ऑयल ऐड करेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। फिर थोड़ा थोड़ा अंडा डालते जाएंगे और चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। पहले चम्मच से मिक्स कर लेंगे, फिर हाथ से गूंदकर डो तैयार कर लेंगे। फिर इस डो को इक्वल साइज में डिवाइड करके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। मैं इस डो से 12 बॉल्स बनाऊंगी। दूध को जितना गाढ़ा करना होगा अपनी मर्ज़ी से कर लेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए पकने देंगे और अपनी मर्ज़ी से इसको गाढ़ा कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम कर देंगे। और एक एक करके इन बॉल्स को उबलते हुए दूध में डालते जाएंगे। तीन से 4 मिनट के लिए इनको पकने देंगे। ये बॉल्स खुद ही घूम घूम कर पकते जाएंगे। ये बॉल साइज में डबल हो जाएंगे। चम्मच नहीं हिलाएंगे वरना ये बॉल्स टूट जाएंगे। दस सेकंड के लिए कवर करके दम पे पकाएंगे, फिर कवर हटा देंगे। तैयार है मज़ेदार रसमलाई। इन्हें फ्रिज में रख दें और ठंडा करके सर्व करें।